आज इस वीडियो में आपको बताएंगे अस्थलिन सिरप के बारे में। अस्थलिन सिरप बेसिकली सिप्ला फार्मा की तरफ से आने वाला एक काफ़ी सस्ता सिरप होता है। 16 से 17 रुपए इसकी कीमत आ जाती है 100 ml की। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स होता है वो होता है सल्बुटामोल सल्फेट 2 mg में देखने को मिल जाता है। बेसिकली ये सिरप का काम होता है श्वास नली को खोलना, यानी अगर जिससे आप सांस ले रहे हो उसमें अगर ब्लॉकेज आ जाती है तो उसको खोल देता है, यानी चौड़ा कर देता है, जिसकी वजह से आपका जो लंग्स वो अच्छे से पंप कर सकें, अच्छे से उसका पंपिंग होता रहे और सांस अंदर बार बराबर आती रहे। तो इसका यूज़ जो किया जाता है वो अस्थमा पेशेंटों के लिए यूज़ किया जाता है और साथ ही साथ जिनकी बहुत ज़्यादा पुरानी अस्थमा खांसी है उसके लिए यूज़ कर सकते हो। सांस लेने में घरघराहट आवाज़ आती है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, बेचैनी हो रही है या फिर सांस लेते हुए कोई दिक्कतें आ रही, तो अस्थलिन सिरप का आप यूज़ कर सकते हो। पूरी जानकारी